हुण वेखदे हां खबरां विस्थार दे नाल। आप विधायक कुलवंत बाजीगर ने शुतराना दे सरकारी अस्पताल च छापा मारिया, जहां नशे च तोतर नजर आया अस्पताल दा सीनियर मैडिकल अफसर। विधायक कुलवंत बाजीगर ने अधिकारी दे खिलाफ कार्रवाई दे हुक्म दे दिते ने। क्या कि अजिहे अधिकारियों नूं अपने हल्के च रहण नहीं दवांगे। अधिकारी दे सैंपल लै गए, मैडिकल जांच तो बाद कार्रवाई की जाएगी। सवेरे दी वड्डी खबर तुहानूं दस रहे हां। तुहानूं दस दईए कि आप विधायक कुलवंत बाजीगर ने शुतराना के सरकारी अस्पताल दे विच रेड की है। नशे च धुत नजर आया अस्पताल का सीनियर मैडिकल अफसर। विधायक कुलवंत बाजीगर ने अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई के हुक्म भी सुना दिते। क्या कि अजिहे अधिकारियों अपने हल्के च असी रहन नहीं दवांगे। अधिकारी के सैंपल लै गए, मैडिकल जांच तो बाद कार्रवाई की जाएगी। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਬਾਕੀ ਡਾਕਟਰ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਬੁਲਾਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਰ। ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਦੇਖ, ਉਹ ਯਾਰ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਦੇਖ ਇਹਦਾ, ਦਿੱਲੀ ਪਿੰਨਾ ਤੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਪੜੇ ਸੀਗੇ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਚੁਣਿਆ ਹੋਇਆ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਕਦੇ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਗਏ ਸੀ ਦੇਖਣ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੀਅਰ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ? ਉਹ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਡਿੰਕ ਉਹਨੇ ਕਰੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਖੜਾ ਕਿੱਥੇ ਬੈਠਾ। ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਹਾਂ ਕਿ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਪਾਰਕ 'ਚ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਕਿ ਯਾਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ 75 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਗੰਦ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੰਦ ਨਿਕਲੂਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਉੱਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਈਏ ਆਪ ਜੀ ਕੋਲੋਂ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਢੰਗ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੂਗਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ੂਗਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਰਹਿਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਉਹਨੂੰ। ਤੇ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਧੁੱਤ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਅਧਿਕਾਰੀ ਤੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਅਜਿਹੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਇਸੇ ਖਬਰ 'ਤੇ ਅਪਡੇਟ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਫੋਨ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ। ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ, ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਬਾਰੇ। ਵਿਧਾਇਕ ਆਪਣੀ ਹੋਰ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕੁਝ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਵਾਕਈ 'ਚ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਧੁੱਤ ਸੀ ਅਧਿਕਾਰੀ? ਜੀ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਕਰੀਬ ਬਦਲਦੇ ਹਾਂ 2:15 ਕੇ ਆਸ ਪਾਸ ਜਿਹੜੇ ਨਰ ਨਿਰਵਾਸਿਤ ਵਿਧਾਇਕ ਹੈ ਸਤਰਾਣਾ ਦੇ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਬਾਜੀਗਰ, ਸਰਕਾਰੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਪਾਤਲਾ ਕਾ ਜੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛਣ ਗਏ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੀਅਰ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ, ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਵਾਲੀ ਕੁਛ ਬੋਤਲਾਂ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਨਸ਼ੇ ਵਾਲ, ਉਹਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ। MLA ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮਲਹੋਤਰਾ ਜੀ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ। ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕੰਮ ਕਰੇ ਤਾਂ ਆਪ ਇੱਥੇ ਰਹੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਵਾਕਈ 'ਚ ਹੁਣ ਐਕਸ਼ਨ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਨਵੇਂ ਵਿਧਾਇਕ। ਬੇਹਦ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ, ਇਸ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਤਾਂ ਵਿਧਾਇਕ ਕੁਲਵੰਤ ਬਾਜੀਗਰ ਦਾ ਇਹ ਰੇਡ ਸਟਾਈਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਮੈਡੀਕਲ ਅਫਸਰ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਧੁੱਤ ਸੀ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਵਿਧਾਇਕ ਵੱਲੋਂ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਸਿਸਟਮ ਗੰਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਯਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਬਾਕੀ ਡਾਕਟਰ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਬੁਲਾਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਰ। ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਦੇਖ, ਉਹ ਯਾਰ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਦੇਖ ਇਹਦਾ, ਦਿੱਲੀ ਪਿੰਨਾ ਤੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਜਿੱਥੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਕੋਰ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਮਗਰੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਾਨਯੋਗ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉੱਚੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ। ਸਰਦਾਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੁੰਦੜ ਸਾਹਿਬ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿਦੇਸ਼ ਰਵਾਨਾ ਹੋਇਆ,
उन्हों का कोई परिवारक प्रोग्राम है, इस करके वो नहीं आ सके। बाकी सारी लीडरशिप जी है वो सारी सारी हाजिर सी। अज जी सा कोर कमेटी ने विधानसभा चोणों के जी विस्तार के बैठ के जी है वो समीख्या की है। अज पहला दिन से अज कोर कमेटी के मैंबर साहबाना ने आपो अपने विचार दिते है। कल फिर प्रधान साहब जिहड़ा दोपहर तो बाद जिहड़े कोर कमेटी के मैंबर नाल कल्ले कल्ले बैठ के भी विचार वटांदरा होण करनगे। उस तो बाद परसों जिहड़ी है सारे साडे जिलिआं दे जथेदार साहिबान की एक मीटिंग जिहड़ी है 2 बजे इत्थे ही पार्टी हैड ऑफिस होएगी। इस तो बाद फिर असीं अगली तरीक जिहड़े सारे कैंडीडेट है उन्हां नूं देंगे और बाद दे विच फिर प्रधान साहब डिस्ट्रिक्ट वाइज जिहड़ा वर्कर मीटिंग्स करके बाकी वर्कर साहिबान की भी राय जिहड़ी आ वो सारे इस जिहड़े फतवे उत्ते लवांगे। एक तो पहला रेजोल्यूशन पास करके जिहड़ा पंजाब की जनता का फतवा आया उन्हूं श्रोमणी अकाली दल ने जिहड़ा खड़े मत्थे स्वीकार किया और उहदे विच सारे ही असी पंजाब के वोटर साहबान का पार्टी के सारे आगू साहबान वर्कर साहबान का सारे ही उम्मीदवार का सारी पार्टी की लीडरशिप का सारियां का धन्यवाद किया जिन्होंने दिन रात मेहनत करके जिहड़ा पार्टी वास्ते वो काम किया। सारियां का सारी लीडरशिप हेठां तो लैके वर्कर तो उपर तक सब ने दिन रात बहुत मेहनत की है, किसी वालों भी कोई कसर जिहड़ी है वो बाकी नहीं रही। इस करके सारियां दे काम की जिहड़ी कोर कमेटी ने जिहड़ी है वो प्रशंसा की और खास तौर पर श्रोमणी अकाली दल के प्रधान साहब जिन्होंने बड़ी अंथक मेहनत जिहड़ी है लगातार 6 महीने पहले ही कंपेन पहला गल पंजाब की शुरू हो गया सी, फिर लगातार रैलियां का सिलसिला जारी रहा ते दिन रात उन्होंने हर हल्के दे विच पहुँच के जिहड़ा वो अपने सारे वर्करस नू लीडरस नू बड़ी वड्डी मोटीवेशन भी की और सारा जिहड़ा इलैक्शन कंपेन है वो पूरी तनदेही दे नाल चलाया। इस करके जिथे सारी लीडर की कलैक्टिव बहुत वड्डी एफर्ट हुई है उत्थे प्रधान साहब का उचेचे तौर पर रेजोल्यूशन दे विच विशेष तौर के उत्ते प्रशंसा भी हुई है और उन्हां दी अगवाई दे विच पूर्ण जिहड़ा वो भरोसा भी जिहड़ा वो सारी लीडरशिप ने प्रगट किया। एक जिहड़ी है कोर कमेटी ने प्रधान साहब नूं अधिकार दिते है कि पार्टी दी एक हाई लैवल कमेटी वो बना देंगे 1-2 दिन तक जिहड़ी ये सारे जिहड़ी ये जजमेंट है वर्डिक्ट है फतवा इहदी पूरी तरह नाल समीख्या जिहड़ी है वो करके ते जिहड़े किहड़े कारण रहे जिहदे करके जिहड़ी है पार्टी पिछे रही की कमियां रहियां वो किवें अगों आने वाले समय के विच ठीक कीतियां जा सकदियां इहदे वास्ते सारे जिहड़े वो अधिकार प्रधान साहब नूं दित्ते आ वो हाई लैवल कमेटी जिहड़ी है वो छेती जिहड़ी है पार्टी वल्लों अनाउंस कीती जाएगी। एक होर रेजोल्यूशन ये पहले रेजोल्यूशन की कापी भी तुहाडे कोल हुणे लिखती तौर पर आ जाएगी। दूजा जिहड़ा रेजोल्यूशन है कि जिहड़ा BBMB का विवाद पिछले दिनों के बहुत भखिया जिहदे विच पंजाब दे हक्कां दे उत्ते डाका मार के ते जिहड़े मैंबरां दी नियुक्ति आ उहदा जिहड़ा हैगा शर्तां तब्दील कीतियां गईआं उहनूं भी फैडरलिज़म दे खिलाफ एक बहुत वड्डा जिहड़ा केंद्र सरकार दा फैसला करदे होए उहदी निखेधी कीती गई आ और उहनूं इमीजिएटली वापस करन दा जिहड़ा उह वी रेजोल्यूशन कीता गया। और नाल ही जिहड़े चंडीगढ़ दे विच पिछले काफ़ी समें तों एक एक करके जिहड़े पंजाब के मुलाजमान के अफसर के जोड़े थावान ने वो खोह के यूटी केडर के अफसर दिखाई जाएँ वो उत्ते भी विचार वटांदरा करके केंद्र सरकार को असी एक गल की चेतावनी दी है कि ये जोड़े काम ने यह फैडरलिज्म के खिलाफ ये पंजाब के हकों के उत्ते बहुत वड्डा डाका ये काम तुरंत जोड़े है ये रोके जा जोड़े भी अफसर इस तरह के काम करते हैं उन्होंने उत्ते एक्शन लिया जाए यी है पार्टी अगले लैवल के उत्ते असी सारे फोरमों के उत्ते जिहड़े आ ये इशू रेज करांगे। तो श्रोमणी अकाली दल क्योंकि हमेशा ही पंजाब के हितों वास्ते खास करके फैडरलिज्म वास्ते सूबे के वध अधिकारों वास्ते हमेशा तो संघर्ष करता आया
आने वाले समय के भी असी डट के जिहड़ा पंजाब के पंथक हितों के उत्ते पहरा जिहड़ा वो उस तरीके जिहड़ा वो देते रहे। सो हजे जिहड़ी समीख्या जिवें मैं जिक्र किया ये हले कई दिन जारी रहेगी, उस तो बाद कोई होर जिहड़ी चीज़ तुहाडे नाल शेयर करन वाली होएगी वो करांगे। सारिआं दा बहुत धन्यवाद। हाँ जी नहीं हले कल अनाउंस कर देंगे असी कमेटी जिहड़ी आ वो सारे तह तक जाएगी, हर पक्ष तो भी कितने कितने कोई कमी रही है किवें उहदे सुधार किया जा सकता वो सारा जिहड़ा करके फिर वो जिहड़ी है वो रिपोर्ट प्रधान साहब नूं कमेटी देगी। उस तो बाद जिहड़ियां भी सानूं तब्दीलियां होर जिहड़ियां ऑर्गनाइजेशन दे विच होर जिहड़े कोई चंगे सुझाव होणगे कमेटी दे वो सारे हो बहु असीं लागू करांगे। किन्ने मैंबरी कमेटी वो प्रधान साहब कल अनाउंस करेंगे। श्रोमणी अकाली दल की कोर कमेटी की बैठक मगरों डॉक्टर दलजीत चीमा मीडिया को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि चोण नतीजों की समीक्षा के लिए जल्द एक कमेटी बनाई जाएगी जो कि कोक करेगी कि आखिरकार कमी पेशी कितने रह गई। जी हाँ, श्रोमणी अकाली दल कोर कमेटी की मीटिंग के मता पास करके चोण नतीजों खिड़े मत्थे प्रवान किया गया। इस दे नाल ही कोर कमेटी ने पार्टी प्रधान सुखबीर सिंह बादल की अगवाई के मुड़ तो भरोसा भी जताया। जी हाँ, उन्होंने कहा कि चोन नतीजों की समीक्षा जरूर की जाएगी जिस जल्द तो कमेटी बनाई जाएगी, पर लीडरशिप के जी हाँ सुखबीर सिंह बादल की लीडरशिप के एक बार मुड़ तो कोर कमेटी ने अपना भरोसा प्रगटाया, मता पास करके चोन नतीजों खिड़े मत्थे प्रवान किया गया।